दोस्तों, हम आपको आज एक ऐसी जानकारी देना चाहते हैं जो सवाल शायद अक्सर ही आपके दिमाग में उठता होगा। आसमान में उड़ते हवाई जहाज को देखकर कई लोगों के मन में यह सवाल उठता है कि आखिर हवाई जहाज को अपना रास्ता कैसे पता चलता है। उसे कैसे पता चलता है कि उसे किस दिशा में जाना है। कुछ लोग यह सोचते होंगे कि हवाई जहाज अगर ऊपर से उड़ता है तो वह कहीं से भी आ जा सकता है, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। हवाई जहाज का भी एक अपना निश्चित रास्ता होता है जिस पर हवाई जहाज उड़ान भरते हैं, और इन रास्तों को पायलट को बताने के लिए रेडार और रेडियो सिग्नल का प्रयोग किया जाता है, और साथ ही साथ पायलट की सहायता के लिए एयर ट्रैफिक कंट्रोलर भी होते हैं जो पायलट को यह बताते रहते हैं कि उनको हवाई जहाज कितनी ऊंचाई पर उड़ाना है। लेकिन दोस्तों, जब तक यह तकनीक विकसित नहीं हुई थी तब पायलट हवाई जहाज को पहाड़, नदियाँ, रेलवे लाइन, इन सभी चीजों को देखकर अपने रास्ते को निर्धारित करते थे। इसके बाद अमेरिका में तीरों का इस्तेमाल करना शुरू किया गया, जिसमें जमीन पर बहुत बड़े बड़े तीरों का निशान बना दिया जाता था जो ऊपर हवाई जहाज से एकदम स्पष्ट दिखाई देता था। लेकिन इन तीरों के साथ समस्या यह थी कि वह तीर रात में दिखाई नहीं देते थे। फिर इस समस्या से निपटने के लिए एक तीरों के पास लाइट लगा दी गई, और इसके बाद ही रेडियो, रेडार और एयर ट्रैफिक कंट्रोल का प्रयोग किया जाने लगा। यहाँ पर इस बात का भी विशेष ध्यान रखा जाता है कि यहाँ पर रास्ता बनाया जा रहा है या जमीन की बनावट कैसी है। अगर जमीन समतल ना हो और रास्ता दुर्गम पहाड़ियों से होकर जाता हो तो ऐसे रास्तों से बचा जाता है। सुरक्षा की दृष्टि से कुछ ऐसे भी स्थान होते हैं जिसे नो फ्लाई जोन भी घोषित कर दिया जाता है, मतलब उस क्षेत्र के ऊपर से आप उड़ान नहीं भर सकते हैं। दोस्तों, हर एक देश की अपनी हवाई सीमा होती है जहां पर वह उड़ानों पर प्रतिबंध लगा सकता है। जैसे यदि भारत के किसी विमान को पाकिस्तान से होकर अफगानिस्तान तक जाना है और बीच में पाकिस्तान पड़ता है तो पाकिस्तान चाहे तो इस उड़ान पर रोक लगा सकता है। पाकिस्तान ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि भारत ने पाकिस्तान के ऊपर पुलवामा में हुए हमले के बाद एयर स्ट्राइक किया था। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। ऐसे ही अनेक जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल क्रेजी न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और उसी के साथ बेल आइकन भी दबाएं, जिससे कि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच पाए।